हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हर्बल ट्री। अभी मॉनसून की सीज़न शुरू हो गई है, तो हमें इम्यूनिटी पावर हमारा स्ट्रॉन्ग करे और कफ और कोल्ड में भी हमें राहत मिले, ऐसे हम हर्बल टी बनाएंगे आज। जिसके लिए हमें चाहिए तुलसी के पत्ते, पुदीने के पत्ते, ये छिला हुआ अदरक है और ये हल्दी है, ये ग्रीन हल्दी है। अगर आपको ये वाली हल्दी नहीं मिले तो आप सूखी हल्दी भी ले सकते हैं। और साथ में हमें चाहिए ग्रीन टी बैग, इलायची, ये दालचीनी के टुकड़े हुए मैंने लिए 2 छोटे छोटे, और 2 लौंग, और ये कोसली ग्राइंड की हुई बारीक पीसी हुई काली मिर्च ली है। तो हम आज बनाएंगे ग्रीन हर्बल टी। अभी मैंने एक खल ले लिया है, तो हम इस खल में आदू के टुकड़े करके डाल देंगे छोटे छोटे। इतनी क्वांटिटी से हमें 3 या 4 कप ये ग्रीन टी मिल जाएगी। और ये मैंने हल्दी के भी छोटे छोटे टुकड़े करके अंदर डाल दिए हैं। अब हम पुदीने के पत्ते डाल देंगे इसमें, और तुलसी के पत्तों को भी ऐसे हाथ से तोड़ के ही अंदर डाल देंगे। और अब ये सब चीज़ों को हमको साथ में पीसना है। इसको बारीक नहीं पीसना है, ऐसे ही क्रॉसली ग्राइंड करना है, हमें बारीक नहीं पीसना है हमें। ये मिक्सी में भी हम कर सकते हैं, लेकिन इसमें करने से क्या, इसका जो अंदर का जूस होता है, रस, वो बाहर निकलेगा, जो हमें ज़्यादा अच्छा होगा ये। तो हम ये इसको पीसना शुरू करते हैं। अब ये मैंने एक बर्तन में 2 बड़े गिलास पानी गर्म होने रख दिया है। और ये जो हमने पीसा है, देखो मैंने कैसे क्रॉसली ग्राइंड किया हुआ है, एकदम बारीक नहीं पीसा है हमारा, तो भी ये अच्छा ही है। अब हम इसको अंदर डाल देंगे पानी में, और साथ में 2 दालचीनी के टुकड़े, 2 लौंग, 1 इलायची ऐसे हाथ से ही फोड़ के डाल दे, या इसको हम साथ में पीस दे तो भी चलेगा। और ये काली मिर्च पाउडर ½ टीस्पून, अब सब चीज़ों को एक बार साथ में मिला लीजिए। अब इसको हम 5 मिनट तक उबलने देंगे। एक उबाल आ जाए, उसके बाद स्लो फ्लेम पे इसको 5 मिनट तक हम उबालने देंगे। ये हमारा उबल चुका है। अब हम इसमें 1 टी बैग ग्रीन टी बैग वो अंदर डाल देंगे, और इसको हम 5 मिनट गैस बंद कर देंगे। और गैस बंद करने के बाद 5 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे ऐसे ही। अब ये हमारी हर्बल टी बनके रेडी है। अब हम इसमें 1 चम्मच शहद मिला देंगे, और आधा नींबू निचोड़ देंगे, और इनको भी साथ में मिला लेंगे। ये हमारी हर्बल टी बनके रेडी है। अब हमने इसमें नींबू और शहद मिला दिया है। ये हमारी हर्बल टी बनके रेडी है। ये हमको इम्यूनिटी पावर में भी इम्प्रूव करने में मदद करेगी, और साथ में कफ और कोल्ड में भी ज़्यादा मदद करेगी। इसको हम हफ्ते में 1 या 2 बार ले सकते हैं। तो इसको अगर हम शाम को ले या सुबह को अर्ली मॉर्निंग ले तो बहुत अच्छा है। तो ये हमारी हर्बल टी रेडी है। अगर इसकी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।